बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग ट्रेनिंग कोर्स की आज की क्लास में हम आपको आईफोन 5S खोलने का तरीका बताएंगे, यानी कि उसे डिसअसेंबल करने का तरीका बताएंगे। सबसे पहले मोबाइल फ़ोन को शट डाउन करें, ऑफ़ करें। उसके बाद निचले वाले हिस्से में लगे 2 स्क्रू खोलेंगे। ऊपर वाली साइड पर निचले सेक्शन में यानी कि होम बटन के करीब से ये इसको उठाएंगे और ये टेप से जुड़ा होता है। आराम से इसको खोलेंगे, लेकिन यहाँ पर एक स्ट्रिप लगी हुई है, इसलिए एहतियात से खोलना होगा। 3G 3GS में यहाँ पर स्ट्रिप नहीं होती। नेक्स्ट ऊपर वाले सेक्शन में भी ये 3G 3GS में ये पहले पतली सी स्टील जो केज है नहीं लगा होता था, लेकिन आईफोन 5S में लगा हुआ है। इसे खोलने के बाद आप कुछ रिबन अलग कर पाएंगे जो LCD के, टच स्क्रीन के और ऊपर वाले सेंसर या ईयर पीस के हैं। अब ये स्टील केज उतारने के बाद हम बैटरी को अलग कर पाएंगे। बैटरी का कनेक्टर इसके नीचे होता है। सिम सॉकेट की जो ट्रे है उसे बाहर निकालें। ये बैटरी का कनेक्टर है। अब बैटरी अलग हो गई है, बैटरी को बॉडी से अलग कर लें। ये जो स्ट्रिप है ये नीचे वाले सेक्शन की है, जिसमें ईयर पीस है, एंटीना है और चार्जिंग की पोर्ट वगैरह होती है। अब हम PCB को अलग करने के लिए बाकी के जो स्क्रू और खोल रहे हैं और बाकी के जो पार्ट लगे हुए हैं, मसलन ये कैमरा है इसको अलग किया है। बाकी के स्ट्रिप जो चेक अलग कर रहे हैं। ये पावर बटन का सेक्शन है। पावर बटन को अलग करने के लिए इस सेक्शन को खोलेंगे। अब तमाम स्क्रू खोलने के बाद हम PCB को अलग कर रहे हैं। PCB के नीचे भी एक छोटा सा कनेक्टर लगा होता है। ये PCB अलग हो गया अब हमारा। ये मोबाइल फ़ोन के वाइब्रेटर का सेक्शन है, इससे हम वाइब्रेटर को अलग कर सकेंगे। अब इसी तरह इन तमाम सेक्शन में जो स्क्रू लगे हुए हैं उनको आप अनस्क्रू करें। ये छोटी सी जो पतरी है इसको अगर आप सही जगह पर नहीं लगाते तो सिग्नल नहीं आते। ये फ्लैश लाइट है और ये साथ पावर बटन को बाहर निकाल रहे हैं। ये पावर बटन है और इसके बाद अभी हम साइड वॉल्यूम बटन और वाइब्रेटर बटन को खोल रहे हैं, यानी कि उसको बॉडी से अलग करने के लिए स्क्रू डिसअसेंबल कर रहे हैं, खोल रहे हैं, अनस्क्रू कर रहे हैं। और ये ऊपर वाले माइक की स्ट्रिप है, साथ पावर बटन वाइब्रेटर है, इसके हैंड फ्री इसी के साथ ही है। ये आप स्ट्रिप अलग करने के बाद वापस लगाएंगे भी है ऐसे। ये फ्लैश लाइट है। नेक्स्ट हमने ये जो भी हमें और स्क्रू नज़र आ रहे हैं उसको हम उतार रहे हैं, स्क्रू को खोल रहे हैं। स्क्रू का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है इस मोबाइल फ़ोन में कि छोटे बड़े स्क्रू आपने कहाँ से निकाले हैं। ये बार बार इस बात का जिक्र इसलिए करते हैं कि बहुत से मोबाइल फ़ोन में ये फॉल्ट बाद में आते हैं। ये चार्जिंग का सेक्शन है। अभी हम LCD और टच के सेक्शन पर काम कर रहे हैं। इसके निचले वाले हिस्से में ये होम बटन है। अब हम होम बटन को खोल रहे हैं। ये स्क्रू खोलने के बाद होम बटन को हम आसानी से अलग कर पाएंगे। ये होम बटन की स्ट्रिप है। इस स्ट्रिप को उतारने के बाद ये हमने होम बटन अलग कर लिया है। अब हम ऊपर वाला जो सेक्शन है जिसमें ईयर पीस है और सेंसर हैं। सेंसर इसलिए होता है कि जब आप कॉल करते हैं, कॉल करने के दौरान कान को लगाते हैं तो लाइटें इसकी ऑफ हो जाती हैं, तो उसका वो सेंसर है वो हमने अलग करना है। ये ईयर पीस है और इसके साथ लगे हुए बाकी के पार्ट, ये सेंसर को हम उतार रहे हैं। ये देख रहे हैं आप, ये बहुत एहतियात के साथ, ये पेस्टेड स्ट्रिप है, बहुत एहतियात के साथ उतारनी है, नहीं तो फिर ये स्ट्रिप टूट जाती है। ये स्क्रू खोलने के बाद हम टच से LCD अलग कर पाएंगे। ये साइड वाले स्क्रू खोल रहे हैं, दोनों साइड पर ये स्क्रू होते हैं। ये बिल्कुल स्टाइल
3GS की तरह का है। इसी तरह आप भी iPhone 5s को डिसम्बल कर सकेंगे। मोबाइल डिसम्बली और रिपेयरिंग के मज़ीद लेक्चर के लिए आप हमारी वेबसाइट का विज़िट करें। नेक्स्ट क्लास तक अल्लाह हाफिज़।